हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल टेक्नो गुरु में। आज मैं आपको बीपीएल की तीसरी मैच के बारे में बताने वाला हूँ, जो खेला जाएगा हॉबर्ट रेनेगेड्स वर्सेस मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच में। तो आइए टीम को देखते हैं। मैंने दोस्तों यहाँ पर एक टीम बनाई है। मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से खिलाड़ी नहीं खेलेंगे और नहीं खेलेंगे। तो ये दोनों ही खेलेंगे। मैं लुडमन के साथ जा रहा हूँ क्योंकि वो काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है और मैं वेट भी काफ़ी खराब फॉर्म से चल रहे हैं। बैट्समैन में देखा जाए तो बेली खेलेंगे, पिंच खेलेंगे, फिनी नहीं खेलेंगे, होप भी खेलेंगे, वाइट खेलेंगे, पोलार्ड नहीं खेलेंगे, ये भी नहीं खेलेंगे और ये भी नहीं खेलेंगे, ये खेलेंगे, ये खेलेंगे और कूपर भी नहीं खेलेंगे। तो अब होज को ले सकते हैं। मार्कस हैरिस ओपनिंग करेंगे। दोस्तों ये डुलन भी खेलेंगे, तो आप इसको भी ले सकते हैं। और अगर ऑलराउंड की बात की जाए तो क्रिश्चियन खेलेंगे, मोहम्मद नबी भी खेलेंगे, ब्रावो भी खेलेंगे, बिफ्टर शायद नहीं खेलेंगे, शॉट भी खेलेंगे और मैथ्यूस ये खेलेंगे, ये नहीं खेलेंगे, ये भी नहीं खेलेंगे। तो आपके पास क्रिश्चियन ऑप्शन है, नबी है, ब्रावो है, शॉट है और मैथ्यू शॉट ऐसे ऑप्शन है। नबी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर, इसको ले सकते हैं, ब्रावो को भी ले सकते हैं। और अगर बॉलर की बात की जाए तो वो खेलेंगे, फिटिंसन शायद मैच खेलेंगे, आज नहीं खेलेंगे, मिल्स खेलेंगे, बॉयज खेलेंगे, टिमिन खेलेंगे। मिल्स काफ़ी अच्छे बॉलर है तो उसको भी ले सकते हैं। और ये भी खेलेंगे, ये नहीं खेलेंगे। जो आर्चर है वेस्ट इंडीज़ के काफ़ी अच्छे बॉलर है तो इसको भी ले सकते हैं आप। और रिचर्डसन भी खेलेंगे, ये नहीं खेलेंगे, ये भी नहीं खेलेंगे और ये खेलेंगे आज मुझे लगता है। मूडी भी नहीं खेलेंगे, किंगस्टन नहीं खेलेंगे, रिड भी नहीं खेलेंगे और ये मुझे लगता है कोई भी नहीं खेलेंगे तो इसको मत लीजिए। तो बॉलर में आपके पास ऑप्शन है, होग है, मिल्स है, बॉयस है, ट्रिमिन है, जैक है, जोफर आर्चर है, रिचर्डसन है, क्लाइव रोज है, तो इसको ले सकते हैं। बल्लेबाज में भी मैंने आपको बता दिया है, बेनी नहीं खेलेंगे, पोलार्ड नहीं है, उसको मत लीजिएगा, ये डुलन खेल सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया कौन कौन से प्लेयर खेलेंगे और नहीं खेलेंगे। कैप्टन में यहाँ पर पिंच को बनाया है, आपको यहाँ पर वाइट को भी बना सकते हैं, वेली को भी बना सकते हैं और वाइस कैप्टन भी किसी को भी बना सकते हैं। दोस्तों ये चॉइस अपनी रखना। थैंक यू गाइस। ये प्रीव्यू बता देता हूँ मैं आपको, देख लीजिएगा।